हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। हमारे पास ये दो 3D प्रिंटर है। इसमें से एक अभी फ़िलहाल काम स्टार्ट ही है, इसमें प्रिंटिंग चल रही है। तो आपको बताता हूँ कि 3D प्रिंटिंग और 2D प्रिंटिंग में एक्चुअल में डिफरेंस क्या है, और 3D प्रिंटिंग वर्क कैसे करता है, और आप 3D प्रिंटर से क्या क्या कर सकते हो, और ये कहाँ पर आपको यूज़ हो सकता है। आप इसको बिजनेस पर्पज से भी यूज़ कर सकते हो, आप इसको प्रोटोटाइप बनाने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो बहुत जगह पर ये बहुत एप्लीकेशंस में आपको ये यूज़ हो सकता है। तो चलिए आपको बताता हूँ 3D प्रिंटिंग के आप क्या क्या कर सकते हो, और एक्चुअल में 3D प्रिंटिंग होता क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बेसिकली 3D प्रिंटिंग के लिए आपको चार चीज़ों की ज़रूरत होती है। पहला एक आपका पीसी, विंडो या मैक कोई भी हो चलेगा। दूसरा एक आपका 3D प्रिंटर। तीसरा आपका ये इसका मटेरियल जो कि फिलामेंट आप देख सकते हो वो। और चौथा इसका एक 3D मॉडल, मतलब 3D फाइल, जो भी एक सॉफ्ट फाइल होती है वो। तो ये चार चीज़ चाहिए, तो आप 3D प्रिंटिंग कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग 3D फाइल, जो हमारे पास सॉफ्ट कॉपी होता है, उसको हम लोग 3D प्रिंटिंग सॉफ्टवेयर में लेके उसको पैरामीटर्स के हिसाब से उसका डेटा सेट करके हम उसका एक 3D जी कोड फाइल बनाते हैं। जी कोड फाइल जो होता है हमारे 3D प्रिंटिंग में हम लोग यूज़ करते हैं। 3D जी कोड की मदद से ही आप इसमें प्रिंटिंग दे सकते हो। उसका प्रिंटिंग का फाइल जो होता है उसका नाम होता है जी कोड। तो जी कोड फाइल रेडी करने के बाद आप पेन ड्राइव या फिर मेमोरी कार्ड जो भी आप इंसर्ट करना चाहते हो, यहाँ पर हमने मेमोरी कार्ड इंसर्ट किया हुआ है। तो मेमोरी कार्ड या पेन ड्राइव आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, दोनों में से कोई भी चीज़। जी कोड फाइनल होने के बाद आप इसको प्रिंटिंग देते हो। पहले हम लोगों को ये मटेरियल जो है इसमें फीड करना पड़ता है, और ये है इसका हॉट एंड। इसकी मदद से ये फिलामेंट मेल्ट होके लेयर बाय लेयर पूरा मॉडल क्रिएट करके, जैसे कि आप अभी देख रहे हो एक राम मंदिर पूरा भी बन रहा है, जो कि हमने एक जी कोड उसका फाइल रेडी किया। उसका पहले हमारे पास एक सॉफ्ट कॉपी थी इसकी हमारे पास। आपको बेस तो आपको ये चाहिए कि आपके पास एक 3D मॉडल होना चाहिए उसका सॉफ्ट कॉपी। उसके बाद ही आप उसको 3D प्रिंट कर सकते हो, या फिर आप किसी को बनवा सकते हो कोई प्रोफेशनल के पास, या फिर आप खुद सीख सकते हो 3D मॉडलिंग। या फिर बहुत सारी वेबसाइट भी है जहाँ पर आपको 3D मॉडल इजीली मिल जाएगा। तो ये हमारे पास एक बेसिक 3D प्रिंटर है। इसमें फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये आपको स्पीड जो होती है प्रिंटिंग की स्पीड, वो हमारे एडवांस के हिसाब से थोड़ी कम रहती है। मतलब ये जहाँ पर 3 घंटे लेता है, तो हमारा एडवांस प्रिंटर लगभग वही चीज़ 1.5 या पौने 2 घंटे के अंदर फिनिश कर देता है। वैसे ही हमारे पास ये है हमारा एक एडवांस 3D प्रिंटर, जो कि आप देख सकते हो पूरा फुल्ली एनक्लोज है, और ये पूरा टच स्क्रीन के साथ आता है। तो आप देख सकते हो हमारा एडवांस 3D प्रिंटर है। इसमें भी सेम चीज़ होती है, कोई डिफरेंस और कोई नहीं होता। बट आप इसमें सिर्फ आप इसको इजीली और थोड़ा फास्ट प्रिंटिंग करना हो तो आप इसमें कर सकते हो। और इसमें एक फीचर्स और भी होता है कि आप इसको वीडियो टाइम लैप्स भी बना सकते हो आपका 3D प्रिंटर का, और आप कहीं से भी आप रिमोटली इसको यूज़ कर सकते हो। इसमें थोड़े बहुत फीचर स्मार्ट है। तो दोनों में फ़र्क इतना ही है। तो हमारा 3D प्रिंटर बेसिकली काम ऐसे करता है। और आप इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें बना सकते हो, जैसे कि हमने एक ह्यूमन रेप्लिका बनाया है, जो कि ये एक फुल साइज 3D रेप्लिका है, आप देख सकते हो। और इसमें एक एडवांटेज ये है कि आप जो भी मॉडल बनाते हो वो एक्चुअल जो साइज पर्सन का रहता है, और जो पर्सन सेम रहता है उसका 99% हम उसको रेप्लिका बना सकते हो। मार्केट में बहुत सारे रेप्लिका बनाने वाले बहुत सारे हैं, बट वो 60 या 50-60% ही इसको मैच कर सकते हैं, कि आपको लगेगा कि नहीं ये आदमी है। बट इसमें आप 3D प्रिंटर और 3D स्कैनिंग की मदद से आप 100% या 99% तक आप उसको रेप्लिका कर सकते हो। तो 3D प्रिंटिंग का इतना फ़ायदा है। सो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, आप ड्यूअल लेटर भी उसमें बना सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो ये भी हमने 3D प्रिंटिंग की मदद से बनाया है, जो कि बहुत ट्रेंडिंग में अभी एक गिफ्ट के पर्पज से। आप देख सकते हो दोनों साइड से आप नाम देख सकते हो, दोनों साइड से आप ड्यूअल नाम को क्रिएट कर सकते हो। तो और ये हमने एक राम मंदिर ऑलरेडी बना के रखा हुआ है। सो ये है राम मंदिर। वैसे ही 3D प्रिंटिंग की मदद से ही हमने एक केदारनाथ टेम्पल भी बनाया है, क्योंकि
एक्चुअल सेम जो आप जिसको पता है केदारनाथ, लगभग हम सबको पता है केदारनाथ का टेम्पल कैसा है, तो इसका सेम टू सेम मॉडल आप इसको यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो। इसमें आपको अब देख सकते हो इसमें शिवलिंग भी है, आपको दिख रहा होगा शायद। तो बहुत सारी डिटेल में आप इसको बना सकते हो। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हम आगे आपको 3D प्रिंटिंग के बारे में बहुत सारी जानकारी देंगे, जिससे आप इसको आप फ्यूचर में भी यूज़ कर सकते हो, आपके बिजनेस के लिए या फिर कोई भी आप घर के यूज़ के लिए या अपनी हॉबी के लिए।